दड्डाक्र छोटी लड़की और उसका दोस्त किता। एक वक्त की बात है कि एक खूबसूरत गांव के दरमियान में, जहां सब्ज पहाड़ियां और खुले मैदान थे, एक प्यारी सी लड़की रहती थी जिसका नाम जारा था। जारा की बड़ी बड़ी आंखें और चमकते हुए बाल थे। वो हमेशा खुश मिजाज रहती थी और सब लोग उससे बेहद मोहब्बत करते थे। लेकिन उसके सबसे करीबी दोस्त का नाम मैक्स था, जो एक सुनहरी रंग का किता था। जारा और मैक्स हर वक्त साथ रहते थे। वो रोज सुबह सूरज निकलते ही गांव से निकलकर खेतों और जंगलात में सैर होते थे करते। जारा अपनी छोटी सी टोकरी लेकर अपने पसंदीदा जगहों पर जाती, जहां वो फूल, रंग बरंगे पत्थर और कभी कभी पुरानी और नायाब चीजें इकट्ठी करती। एक दिन जारा और मैक्स ने फैसला किया कि वो जंगल के बीचों बीच मौजूद एक बड़ी पुरासरार बल्लूद के दरख्त तक जाएंगे। गांव में उस दरख्त के बारे में कहा जाता था कि यह जादुई है और सदियों से वहां खड़ा है। जब वो दरख्त के करीब पहुंचे तो जारा ने एक अजीब सी आवाज सुनी। गौर करने पर उसने देखा कि दरख्त की जड़ों के दरमियान एक है छोटा सा लोमड़ी का बच्चा फंसा हुआ था। उसकी टांग बड़ी तरह जड़ों में फंस गई थी और वो हल्की आवाज में कराह रहा था। जारा फौरन मैक्स की तरफ मुड़ी। मैक्स, हमें उसकी मदद करनी होगी, जारा ने कहा। मैक्स ने अपनी दम हिलाई और नर्म आवाज में भूनका, जैसे वो कहना चाह रहा हो, मैं तैयार हूं। जारा ने आहिस्ता आहिस्ता अपनी छोटी मगर मजबूत अंगुलियों से जड़ों को हटाने की कोशिश शुरू की, जबकि मैक्स नन्हे लोमड़ी के पास खड़ा उसे तसल्ली देता रहा। कुछ देर की मेहनत के बाद जारा हटाने की कोशिश शुरू की, जबकि मैक्स नन्हे लोमड़ी के पास खड़ा उसे तसल्ली देता रहा। कुछ तेजी से अपनी टांग को हलाया और खुशी से झूमता हुआ जंगल की गहराई में भाग गया। लेकिन जाने से पहले एक नजर प्यार भरी जारा और मैक्स पर डाली। जारा और मैक्स खुशी से मुस्कुराए और बल्लूद के दरख्त के नीचे बैठ गए। धूप के सुनहरी शुआएं पत्तों से गुजरकर उनके अर्ध गर्द जगमगाने लगे। जारा ने मैक्स के कान सहलाते हुए कहा, तुम वाकई सबसे अच्छे दोस्त हो, मैक्स। वक्त गुजरने के साथ जारा और मैक्स के एडवेंचर्स गांव भर में मशहूर हो गए। लेकिन जारा के लिए ये किस्से कहानियां अहम नहीं थीं। इसके लिए असल खुशी मैक्स के साथ रहने और उसके साथ नई यादें बनाने में थी। यूं जारा और मैक्स हमेशा साथ रहे और एक दूसरे का साथ देते हुए खुशहाल जिंदगी गुजारते रहे।